So Japan relation first. And our job is to understand Japan with Indian perspective, not from Japanese perspective. What they can do good to us or bad to us, that is the main thing. Right. So let's write first paragraph. Japan is among few countries in the world. Japan is among few countries in the world. Like Israel, France, Singapore, etc., with whom India has no significant issue of divergence. No significant issue of divergence. With Japan, rise of China, and ancient Buddhist linkages are most important factors shaping the relations. Next paragraph. Geopolitically, both countries are called Axis of Asia, AXIS, quote unquote, Axis of Asia means located across Asian landmass to provide stability to it. However, Japan is an island country. With declining population and highest average age, in the world. Thus, Japan requires complementarity with India. Complementarity word is underlined, or quote unquote, complementarity with India to maximize their national interests. Next paragraph. China-Japan relation is bound to be having same security dilemma, again underlined, security dilemma
which India-China relations has? Therefore, it is not a surprise that concept of Quad was first proposed by Japanese Prime Minister in 2007. Other than Quad, both are also members of Indo-Pacific Economic Framework Agreement, IPEF, G20, East Asia Summit, EAS, and United Nations. Along with Japan, Germany, and Brazil, India makes G4 group. G4 group for permanent veto power membership in UN Security Council. Next paragraph. The recent visit of Japanese PM Fumio Kishida, FUMIOKISHIDA, Fumio Kishida, for 14th Annual Summit, 14th Annual Summit of India-Japan Leaders Japan continued with its position of highest development assistance provider, means dollar provider, highest development assistance provider for India's infra development. Japan promised to further invest $42 billion $42 billion by 2030 in different infra projects in India. Next paragraph. India is also largest recipient of Japan's ODA, Official Development Assistance Program,
Japan's ODA program in the world. Right. Bilateral trade is around $15 billion annually. In which balance of trade BOT is in favor of Japan. Electronics and other high-tech machinery. Are the highest imports from the Japan. While crude oil and minerals and mines are largest export to Japan. Both countries have comprehensive economic partnership agreement, CEPA, CEPA. Comprehensive Economic Partnership Agreement since 2012, and this is one of the few FTAs, one of the few free trade agreements India signed that also includes services. India-ASEAN FTA 2009 excludes service sector. India-ASEAN FTA 2009 excludes service sector. Right. Okay, next paragraph. On defense and strategic relations, Japan is very particular and therefore India and Australia are only two countries other than US with whom Japan has significant defense cooperation. ACSA, AXA, ACSA means Access and Cross Services Defense Agreement. Access and Cross Services Defense Agreement was signed with India in 2018. Civil Nuclear Agreement in 2015.
and both countries have SPA, Strategic Partnership Agreement, since 2006. Which was upgraded in 2014, to a Special and Global Strategic Partnership. Special and Global Strategic Partnership. Japan also provides high technology equipments for coastal security of India. Coastal security of India. Right. Next paragraph is about political and diplomatic relations. So let's write. First was economic and developmental. The second portion we took defense and strategic. Third we are taking the diplomatic and political. So let's write. Japan is global partner of India. Japan is global partner of India. Thank you. In establishing an international order, means world order, based on rule of law, and equity. For this, Japan coordinates with India in development of Africa through joint initiative of Asia-Africa Growth Corridor, AAGC. Asia-Africa Growth Corridor. Similarly, as Act East partner, both countries have initiated Act East Forum, AEF. Act East Forum and Japan is development partner country for northeast of India also. Right. Japan as a member of G7 country has supported the idea of converting G7 into D10. G7 into D, democratic 10, D10, by including
India as a new member, as a new member. Thus we can conclude easily that India, Japan having similarity of views on many global and regional issues, can help each other in fulfilling their national interest, However, some divergences related to nature of Quad Ukrainian war climate change and WTO negotiations persist between the two countries. ठीक है. सो जापानीज वी डोंट हैव एनी प्रॉब्लम विद देम. बहुत दूर है, जो बहुत दूर रहता है उससे प्रॉब्लम कम होती है. जापान इज फार अवे फ्रॉम अस, नॉट अवर पड़ोसी. एंड व्हेन समवन इज फार अवे एंड हैविंग कॉमन इंटरेस्ट इन एंटायर इंडो पैसिफिक, देन ऑफ कोर्स देयर विल नॉट बी एनी प्रॉब्लम. और सबसे बड़ी बात है कॉम्प्लीमेंटेरिटी वाली बात. व्हाट दे हैव वी डोंट हैव एंड व्हाट वी हैव दे डोंट हैव. लाइक वी हैव पॉपुलेशन, दे डोंट हैव पॉपुलेशन. वी हैव लैंड मास, ह्यूज चंक ऑफ एरिया, दे डोंट हैव. They have money, we don't have. They have technology, we don't have. They have history of fighting Second World War. History of being a colonial power, a very massive colonial power. And history is very important. So they have history how a superpower or power behaves. What an army could do. How to win war in Asia. So they have done all. And they are the one, only one actually, who faced nuclear bomb. Nagasaki, Hiroshima, after the Second World War, when Japan was not surrendering, American president panicked, not because of Japan, but if the war continues for longer, when Germany, Hitler had surrendered in Europe, but still war was fully raging in Asia. And now the Russian army, free from Germany and Hitler, was now planning to attack Japan. And Russian army winning Japan or defeating Japanese army was totally against the design of America. Because Russians agar Japan jeetate, to us area ko usko bhi communist banate, like they did in East Germany. Like they did many areas around them, Poland, और आज की डेट में जितना आप सेंट्रल एशिया, यूक्रेन, बेलारूस सुनते हो, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, अजरबैजान, आर्मेनिया, all of them were part of Soviet Union because after Second World War, it is the Russian army who liberated them and then जिस एरिया को जीता उसको सबको अपने में मिला लिया या एटलीस्ट कम्युनिस्ट तो जरूर बना दिया.
and Americans with the possibility of Japan rescued or liberated by the Red Army of Stalin was totally a dreaded perspective. And so then finally President Harry S. Truman decided that he will bomb Japan. Why? Because sudden end of the war was necessary and Americans wanted Japanese to surrender before US, not before Russians. So General MacArthur, who was the Pacific Command Fleet Chief, everything was planned and finally Truman signed the paper to drop bombs. So initially first bomb on 6th August, then no surrender from Japan, then second bomb on 9th August, and then Japan surrendered. And the surrender agreement was signed on 15th August 1945. And therefore India was given independence on 15th August 1947. 15 अगस्त का इंपॉर्टेंस वहां से आता है, राइट? बिकॉज इन द ब्रिटिश वेस्टर्न हिस्ट्री द 15th अगस्त इज मोन्यूमेंटल, बिकॉज वॉर एंडेड, सेकेंड वर्ल्ड वॉर ऑफिशियली एंडेड ऑन 15th अगस्त. एंड सो व्हेन ब्रिटिशर्स हैड टू लीव इंडिया दे हैड अ डेट इन देयर माइंड एंड दैट वॉज 15th अगस्त. Right. So Japanese are good people today, best people in the world, but were not the same earlier. Like you say, the famous proverb from China, every saint has a past. Right? And every sinner has a future. Future. That's a famous proverb which is totally applicable to Japanese. So Japanese today are most civilized, mannered, peaceful country in the world, but they were not the same before Nagasaki and Hiroshima. They were one of the most cruel army in the world. The Japanese army was multiple times more cruel, effective and speedy than army of Hitler. हिटलर की आर्मी का भी जर्मनी से पाला नहीं पड़ा था, जापान से पाला नहीं पड़ा था. सो हिटलर स्टार्टेड वॉर ऑन 1st सितंबर 1939 बाय अटैकिंग पोलैंड एंड ही वन एंटायर यू कैन से कंटिनेंट ऑफ यूरोप एक्सेप्ट ब्रिटेन. स्पेन को छोड़ दिया क्योंकि स्पेन इसका दोस्त था, बट हिटलर वन एंटायर बाई जुलाई 1940. So then actually this is 7 months in which Hitler captured entire Europe. दो ही देश यूरोपियन कंटिनेंट पे बचे थे, एक तो था सोवियत यूनियन, ठीक है, और दूसरा था हमारा स्पेन जो कि उसका फ्रेंडली कंट्री में आता था, तो उसको टच नहीं करा. और इटली तो मुसोलिनी का था ही, सो देयर वॉज नो इश्यू देयर टू अटैक इटली एंड समथिंग लाइक दैट. So in July, Hitler attacked London, means Britain, because only country left after winning entire continental Europe was Britain. But Britain was not continental, hence you have to cross the English Channel, and then you have to capture and defeat British Royal Navy, Royal Air Force and Royal Army. तो ब्रिटेन को बचाने के लिए अमेरिका वाले भी आए, दो इनडायरेक्टली, अमेरिकन्स वेयर नॉट इन द वॉर टिल देन. एंड देन हिटलर कुड नॉट विन लंदन. तो 3-4-5 महीने की पूरी कोशिश के बाद भी हिटलर इंग्लिश चैनल क्रॉस नहीं कर पाया. एंड डिस्पाइट वेरी सीवियर ऑड्स अगेंस्ट हिटलर, ब्रिटिश एयरफोर्स saved itself, and navy was supported by anywhere by Americans, though they had got some lethal power. So Hitler could not change the equation after that. Or Hitler ke fascism ka rule kya hai,
कि वॉर होते रहना चाहिए, शांति नहीं रहनी चाहिए. बिकॉज इफ देर इज नो वॉर, हिटलर स्ट्रांगली बिलीव्ड जर्मन आर्मी विल ब्रेक, क्योंकि उसने जो जितना जीता है उसको बहुत दिन तक बचा नहीं पाएगा. इफ दे डोंट विन आफ्टर विन आफ्टर विन, सो व्हेन दे कुड नॉट विन लंदन, देन ही डिसाइडेड टू अटैक विच कंट्री लेफ्ट, सोवियत यूनियन. सोवियत यूनियन. सो देन इन जून 1941 हिटलर आर्मी विथ सीक्रेसी एंड प्लानिंग अटैक्ड हिज बेस्ट फ्रेंड स्टालिन, जबकि दोनों में एग्रीमेंट था कि दोनों एक दूसरे का साथ देंगे, और स्टालिन को बिल्कुल पता नहीं था कि अटैक करेगा. एंड द मैसिव जर्मन आर्मी ऑफ ऑलमोस्ट 10 लाख डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, 4.5 एंड 1 लाख लेफ्ट इन बर्लिन, दे अटैक्ड रशियंस फ्रॉम डाउन साउथ एंड नॉर्दर्न एरियाज. तो दोनों तरफ से, नीचे से और ऊपर से, एंड दे हैड टू मीट बोथ दीज विंग्स ऑफ ड्रेडेड हिटलर्स आर्मी इन मॉस्को. ये मॉस्को में मिलेंगे. आफ्टर दैट द वर्ल्ड वॉर इज अ होल लॉट ऑफ हिस्ट्री ऑफ ब्लडशेड बिटवीन जर्मनी एंड सोवियत यूनियन. पूरे यूरोप में शांति थी, यूरोप में वॉर नहीं हुआ है. ध्यान से देखें, जितना इतिहास में हल्ला है, इतिहास बनाने वालों ने जितना हल्ला किया है उतना हुआ है नहीं यार. बिकॉज हिटलर की आर्मी जब अटैक करना शुरू करी पोलैंड बेल्जियम वन बाई वन, कहीं एक भी गोली नहीं चली. सब सरेंडर करते चले गए क्योंकि लड़ने से कोई फायदा था नहीं. एंड इवन द बिगेस्ट कंटिनेंटल कंट्री फ्रांस, वहां भी एक भी गोली नहीं चली. फ्रांस ने बिना लड़े अपनी आर्मी नेवी को वहां से भगाया, बोला भागो फ्रांस छोड़ के, लड़ने का कोई मतलब नहीं है. तो इनके जितने लोग ये लोग भगा सकते थे भगाए, और हिटलर अपना रात को एक अटैक शुरू किया और सुबह दिन में आइफिल टावर पे चढ़ के लंच किया. तो वॉर कहां हुआ, कौन सा वॉर, कौन सा डिस्ट्रक्शन होगा, लेकिन जब अमेरिका वाले पीछे से आएंगे तब होगा, यूरोप में वॉर नहीं होगा. तो वॉर कहां हुआ, जून 1941 टू ऑलमोस्ट यू कैन से जून 1944, 3 years वॉर कहां हुआ, सोवियत यूनियन में. पूरे यूरोप में शांति थी, ज्यूज मारे जा रहे थे, ये सब था. डेफिनेटली व्हेन हिटलर विल ऑक्यूपाई द टेरिटरी ही डिड मेनी थिंग्स. वन ऑफ द मोस्ट नोटोरियस थिंग ही डिड वॉज द एक्सटर्मिनेशन ऑफ ज्यूज, which was a very planned way they did, wherever they did, right? So Soviet Union से लड़ाई चली. Soviet इतने powerful नहीं थे, इतना industrialized भी नहीं थे, और Hitler की तरह trained भी नहीं थे, और German race की तरह उनके पास कोई discipline और बिल्कुल आँखों में गुस्सा वाला भी कोई चीज नहीं था. But still Russian survived 3 years of war. And in 1944, finally, in Battle of Leningrad, Hitler was defeated. And this was the beginning of the end of Second World War. जब हिटलर यहाँ हारा, उसके बाद Americans, Canadians, Britishers और जो भी फ्रांस की आर्मी बची थी, they attacked Europe. Means Hitler again, क्योंकि भाई सेना तो थी ही उसकी, कैप्चर तो उसी का था, कैप्चर उसी का था, ठीक है. तो उसके बाद 1944 जब 6 महीने के अंदर एवरीथिंग वॉज डन, देर वॉज नो स्टॉपिंग टू अमेरिकन फोर्सेस हु वेर कमिंग फ्रॉम फ्रांस, एंड नो स्टॉपिंग टू द रेड आर्मी हु वॉज कमिंग फ्रॉम ईस्ट, एंड फाइनली बोथ आर्मीज मेट इन बर्लिन, द कैपिटल ऑफ जर्मनी. अमेरिकन आर्मी फ्रॉम द वेस्ट एंड सोवियत आर्मी फ्रॉम द ईस्ट. Hitler committed suicide, Germany surrendered, but still Japan was fighting with its full machinery. And when Japan, Hitler died or suicided,
then Japan was having, you can say, more than 1 lakh of fighter aircraft to fight the war. वो वॉर मजाक नहीं था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, इट वॉज मैसिव. तो इनके पास 1 लाख के आसपास तो हवाई जहाज थे जो बिल्कुल रेडी हैं लड़ाई करने के लिए. तो अगर लड़ाई चलती तो लंबा खींचता, ये तो तय था, मे बी 1 ईयर, मे बी मोर देन 1 ईयर, आई डोंट नो. सो दिस वॉज द रीजन दैट रूजवेल्ट, तब वो रूजवेल्ट प्रेसिडेंट थे, वो सडनली मर गए, तो वाइस प्रेसिडेंट ट्रूमैन थे तो वो बन गए प्रेसिडेंट. और अमेरिका में वाइस प्रेसिडेंट जब प्रेसिडेंट बनता है तो वो कार्यवाहक नहीं बनता है. इंडियन वाइस प्रेसिडेंट बिकम्स एक्टिंग प्रेसिडेंट. बट इन यूएस कॉन्स्टिट्यूशन द प्रेसिडेंट विल बिकम फुल प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट फॉर द रिमेनिंग टेन्योर ऑफ द प्रेसिडेंट. और रूजवेल्ट चुनाव जीतते ही मर गए, तो लगभग पूरे 4 साल का टेन्योर ट्रूमैन को मिल गया, हैरी एस ट्रूमैन को मिल गया. ट्रूमैन वॉज एनी वे वॉर वेटरन. सो जापान, बट जापानीज आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड एवरीथिंग, तो यहां से जापान ने एशिया में जो गंध मचाया, जब से भी उसने मचाया सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, एंड जापानीज आर्मी कैप्चर्ड, of course you know, your own northeast, Andaman Nicobar and all the areas till Japan, jo bhi beech mein aate hain, means entire ASEAN and all the coastal areas of China, all the coastal and both Koreas, north and south. Tab to unka naam Korea tha, north south to baad mein bana, tab wo ek hi the. वो बाद में कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स के चलते फिर दिक्कत हुई और दे हैड टू डिवाइड एंड वन बिकेम नॉर्थ कोरिया, अदर बिकेम साउथ कोरिया. तो इन सब जगह जापानियों ने, सेना ने कैप्चर किया, जीते, एंड जापानीज आर्मी वॉज फेमस फॉर क्रूवेलिटी. सो जहां जहां भी गए मास मर्डर करना और मास रेप करना जैपनीज आर्मी का ऑफिशियल पॉलिसी था. सो थाउजेंड्स ऑफ चाइनीज, कोरियंस, वियतनामीज, फिलिपिनोज, थाईज, बर्मीज, ऑल ऑफ देम वेर किल्ड बाय जर्मन आर्मी. ऑलमोस्ट ऑल विमेन रेप्ड, ऑलमोस्ट ऑल, विच यू कांट इवन इमेजिन हाउ जैपनीज आर्मी. और उसके बाद जो भी हुआ, जापान पे बम गिरा, जापान सरेंडर किया, एंड जापानीज फेल्ट रिग्रेट कि व्हाटएवर द बुद्धिस्ट कंट्री दे हैड क्रिएटेड, ये पिछले 5-10 साल में उन लोगों ने गंध मचा दिया था. बट द मेमोरीज ऑफ जापानीज आर्मी एंड देयर क्रूवेलिटी इज स्टिल अलाइव इन साउथ ईस्ट एशिया. इसीलिए जापान का न कोरिया से रिलेशन है अच्छा जितना होना चाहिए, न चाइना से है, न वियतनाम फिलीपाइन से है, नॉट बिकॉज कि जियो स्ट्रेटेजिक और जियो पोलिटिकल कंडीशन नहीं है, बट मेमोरीज ऑफ हिस्ट्री डोंट फेड. एंड इफ यू रेप अ वुमन देन एंटायर सोसाइटी बिकम्स इन रिवेंज मोड. And so the Chinese, when they are becoming power, the Japanese are very circumspect what may happen to them in the future. Because societies don't forget. Communities don't forget. History is never deleted. और इस चीज के लिए, दो जापानीज टुडे आर मोस्ट पीसफुल एंड पीस लविंग एंड मैनर्ड डिसिप्लिन्ड पीपल, बट दे हैव अ वेरी वायलेंट हिस्ट्री. और जापानीज उस इतिहास को याद करना तो नहीं चाहते, बट अगेन उनके याद न करने से पीछा थोड़ी छूट जाएगा. तो इस बात का जो डर है जापानियों को, चाइना से डर हमें भी है, बहुतों को है, वियतनाम को है, फिलीपाइंस को है, मेनी कंट्रीज, मंगोलिया,
रशियंस आर अफ्रेड ऑफ चाइनीज टू सम एक्सटेंट, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों को परेशानी है, बट द जापानीज का फियर अलग है, बिकॉज हियर द चाइनीज हैव द रिवेंज, द फीलिंग दैट दे हैव बीन टोटली ब्लॉटेड बाई द जापानीज, एंड दिस फीलिंग इज समथिंग विच इज a kind of a new equation between Japan and China and Japan and Korea and Japan and Philippines. अभी तक Philippines और Vietnam की सरकारें, लोग Japan से compensation मांगते हैं, और Philippines की सरकार का तो इतना तक कहना है कि DNA टेस्ट करा लो कितने Japanese हमारे यहाँ हैं। Japan कहता है नहीं। Very, very tough position. Very, very tough position. And when these things will come in history books, newspapers, documentaries, movies, then you can understand the societies will not remain peaceful. Societies will not remain peaceful. So the history of Japan is ahead of them. Unke aage hi hai. Theek hai. एंड इसलिए जापान का एक पेक्यूलियर पोजीशन है जहां भी वो है ईस्ट एशिया में, एंड द पीपल अराउंड जापान मीन्स चाइना, कोरिया एंड देन डाउन साउथ फॉर्मोसा आइलैंड मीन्स ताइवान टुडे एंड देन कमिंग डाउन देन यू हैव साउथ ईस्ट एशिया. सो ऑल दीज कंट्रीज आर टोटली अनहैप्पी विद द जापानीज व्हाट दे हैव डन टू देम. दो जापान ने ऑफिशियली कभी सॉरी नहीं बोला है, बट अनऑफिशियली सॉरी बहुत बार बोला है. बट अगेन ओनली सॉरी और सम मनी मे नॉट कंपनसेट द मेंटल साइकोलॉजिकल पेन द सोसाइटी मे बी फीलिंग बाय रीडिंग द हिस्ट्री बुक्स. कैन यू डिलीट हिस्ट्री? जापानीज हैव डिलीटेड हिस्ट्री इन देयर ओन टेक्स्ट बुक. वो जापान के बच्चों को क्लास 8 तक हिस्ट्री अपना नहीं पढ़ाते, कम से कम सेकेंड वर्ल्ड वॉर तो बिल्कुल नहीं पढ़ाते. क्यों? क्योंकि उनका मानना है कि जो नया जनरेशन जापान का है वो पैदा होते ही गिल्ट फील करेगा, एक छोटा बच्चा, तो वो अच्छा नागरिक नहीं बन पाएगा. सो देयरफॉर दे टीच एवरीथिंग राइटली, दे डोंट डिस्टॉर्ट द हिस्ट्री, बट दे स्टार्ट टीचिंग देयर स्टूडेंट्स एंड किड्स हिस्ट्री क्वाइट लेट व्हेन दे आर काइंड ऑफ मैच्योर. लेकिन वो गिल्ट फीलिंग जापानीज के माइंड में जो है वो जाता नहीं है, और उनके पास कोई उपाय भी नहीं है उन चीजों को अब ठीक करने का. सो ओनली वे दे कैन डू इज बाय बिकमिंग पीसफुल. अब इस बात का अब एक अगला आज की डेट में इंपॉर्टेंस है. चाइना इज राइजिंग, जापान इज स्टिल नॉट क्रिएटिंग इट्स मिलिट्री. अगर सिंजो अबे का रिफॉर्म अभी आपने पढ़ा कि फूमियो किशिदा चुनाव जीत गए, जिस चुनाव में मरे सिंजो अबे, और किशिदा ने चुनाव जीतने के बाद बोला कि भाई ऑल आवर पार्लियामेंट विल फुलफिल द रिफॉर्म्स स्टार्टेड बाय सिंजो अबे. वन ऑफ द रिफॉर्म इज टू डिलीट द आर्टिकल 9 ऑफ द जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि उसको पीसफुल कॉन्स्टिट्यूशन बनाता है. यानी कि अगर आर्टिकल 9 हटा दिया जाए, सो नाउ टेक्निकली जापान विल बी रेडी टू बिल्ड इट्स ओन आर्मी, एयरफोर्स, नेवी अगेन. इतना डर है जब चाइना से तो बना क्यों नहीं रहा है? बिकॉज वेरी सिंपल, द मोमेंट जापानीज विल अनाउंस कि दे आर अगेन रीआर्मिंग देमसेल्फ, it will create the memories of second world war again. China mein hi nahi, pure ke pure Asia mein. And one thing Japanese don't want is to do anything which will once again resurface very significantly, aur Chinese ke hand mein ek bahut bada diplomatic tool mil jayega. Aur ab to China powerful hai, तो वो जापान की एक एक चीज को खोद खोद के निकाल के पूरी दुनिया के सामने रख देगा. सो राइट नाउ विच इज हिडन, वी नो एवरी थिंग बट नो बडी टॉक्स अबाउट इट ओपनली,
people have reconciled more or less with whatever has happened. But the moment Japanese announced rearmament, once again the memories of Second World War, and that may not be good for Japanese national interest or anything like Quad. तो Americans ने बार बार बोलते हैं भाई तू चुप रह, तेरा इतिहास बड़ा खराब है इधर. So युद्ध में हारना जीतना important नहीं है, but what Japanese did to the society and people, that is something is totally unacceptable. Totally unacceptable. Right. So that's how the Japan is uniquely placed. They have everything, but still they cannot announce until China does something big. यानी कि अगर लड़ाई झगड़े की शुरुआत चाइना करेगा तब तो जापानीज को बहाना मिलेगा. But if China is not directly provoking them or attacking them or doing something other, capturing Taiwan, कुछ चाइना स्टेप जब तक नहीं लेता है तब तक जापानीज के लिए खुद ही डिक्लेयर करना, दो दे हैव टेक्नोलॉजी, दे हैव मनी, दे हैव हिस्ट्री, दे हैव एवरीथिंग, दे कैन क्रिएट अ बेस्ट आर्मी इन द वर्ल्ड इन 6 months. दे विल नॉट टेक मोर देन 6 months टू 1 year टू क्रिएट वॉट एवर दे वॉन्ट. But still they don't do, and they are waiting for something, some time where they will get a historical opportunity to just shed the mentality of the Second World War and again try to secure themselves by the self-defense forces, means apna army banayega. Abhi Japan ki jo army hai, wo coastal security, smuggling aur fishing aur whaling, in sab cheezon ko rokne ke liye ya in sab cheezon ke liye bani hai. And rest of the prime security is taken care by Americans. Americans. Right. So, ये Japan है और India से relation उसका अच्छा होना ही है. कभी कोई problem वैसे भी नहीं थी हमारे और Japan के बीच में. India was the only country after the Second World War who forgave Japan officially. सीधा सीधा टोक्यो ट्रायल हुआ और टोक्यो ट्रायल में बना कि भाई जिस जिस देश पे जापान ने अटैक किया है दोस कंट्रीज में कम एंड आस्क फॉर फॉरगिवनेस एंड कॉम्पनसेशन फ्रॉम जापान. प्राइम मिनिस्टर नेहरू इन बोथ द न्यूरेमबर्ग ट्रायल अगेंस्ट जर्मनी एंड टोक्यो ट्रायल अगेंस्ट जापान वेंट एंड ऑफिशियली डिक्लेयर्ड इंडिया हैज नथिंग टू टेक, नो ग्रजेस, नो थैंक यू, नो सॉरी. कुछ नहीं चाहिए हमको, न पैसा चाहिए और ना ही उसका सॉरी चाहिए. हम आगे देखना चाहते हैं, हम खुद ही 190 साल के बाद आजाद हुए हैं और आज ही हम सॉरी बुलवाने लगे इससे उससे. बोला कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हुआ वो ब्रिटेन पे अटैक था, इंडिया पे वैसे भी नहीं था, क्योंकि जापानीज वेयर श्योर कि एशिया में एंटर करेंगे तो ब्रिटेन से मुकाबला होगा, इंडिया से मुकाबला करने तो आ नहीं रहे थे. एंड दैट इज द रीजन सुभाष चंद्र बोस आजाद हिंद फौज एंड एवरीथिंग कोऑर्डिनेटेड विद द इन्वेडिंग जापानीज आर्मी. तो ऑन दैट ग्राउंड इंडिया टोटली ऑफिशियली डिक्लेयर्ड दैट वी हैव नो प्रॉब्लम विद जापान. वॉट एवर हैपेंड हैपेंड इन द वॉर एंड सिंस वॉर हैज एंडेड वी शुड फॉरगेट एंड मूव अहेड. मूव अहेड. तो जापानीज को माफ करने वाला और माफी करने वाला नहीं. सेकेंड वर्ल्ड वॉर में नागासाकी हिरोशिमा हुआ तो जापानीज से तो थोड़ा गुस्सा लोगों का खत्म हो ही गया, क्योंकि उनके पास तो खुद ही दो बम गिर गया. सो देयर फोर सिंपैथी भी क्रिएट हुई जापानीज को लेके. ठीक है. सो इंडिया वालों के पास जो भी था उस समय जापान उपान को भेजा, बम गिर गया उसके पास तो. ठीक है. सो इंडिया इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ कंट्री एंड वी सेंड वट एवर इंटरटेनमेंट, दवाई, जो भी हमारे पास था हम जापान को उस समय दे सकते थे, वी सेंट. एंड नेहरू वॉज ऑफकोर्स यू नो दैट आफ्टर 1925-26 नेहरू वॉज द ऑफिशियल फॉरेन पॉलिसी स्पोक्समैन ऑफ इंडिया. जब हम आजाद नहीं थे तब भी नेहरू ही भारत की विदेश नीति का संचालन करते थे इन दोज मैटर्स विच आर नॉट लिंक्ड विद सिक्योरिटी, बिकॉज सिक्योरिटी वाला तो ब्रिटेन अपने हाथ में रखेगा ही.
So other than that, if it is about value system and other things, then Nehru was already the India's representative in the world politics. So हमने सर्कस भेजे, कई हाथी भेजे, भालू भेजे. भाई थोड़ा बच्चों को खुशी होगी, बच्चे दुखी हैं वहां भालू देख देख के. स्मॉल gestures, बट स्टिल वेरी सिग्निफिकेंट, बिकॉज at least someone is trying to make you happy. और बुद्धिज्म वाला लिंक तो है ही हमेशा से. For Japanese, India is always the land of Buddha. And anything which is land of Buddha has to be revered by them. So reverence to India and land of India, all the Buddhist site which we know today under Modi as Buddhist circuit, was always the Japanese plan of making Buddhist circuit in India. So when India started liberalization in 1991, Japan made the first national highway, modern national highway. अच्छी रोड है जिसे आप आज के देखते हैं, वो पहला तो जापान ने बनाया, and it was connecting, of course, Buddhist places from Delhi. तो बुद्धिस्ट सर्किट का पूरा फंडिंग आज भी जापान ही करता है. वो ट्रेन हो, चाहे रोड हो, या कोई एयरपोर्ट बन रहा हो, एवरीथिंग इज स्पॉन्सर्ड बाय जापान. गया एयरपोर्ट हो, या लुम्बिनी एयरपोर्ट हो, या कुशीनगर हो, या वहां तक की सड़कें हो. सो बुद्धिज्म इज ऑलवेज समथिंग विच इज अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जापानीज बिकेम साइलेंट. दे वर शॉक्ड and ashamed both. Dono tha. Kyunki Prime Minister Tojo, jo ki kind of dictator the, he was the man behind war. Aap hum sab acche se jante hain ki aam janta ka koi bahut bada role war mein nahi hota. It is always the PM and presidents who decide to fight a war or not. Hitler ne war shuru kiya to German ke logon se pooch ke referendum kara ke thodi kiya tha. तो लगता है जर्मनी किया, लेकिन करता एक नेता ही है हमेशा. द वॉर एंड पीस इज बेसिकली द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द पॉलिटिकल लीडर्स. दो वी कॉल इट कंट्री फॉट वॉर, बट पीपल कम लेटर एज ए सपोर्टर और अपोनेंट ऑफ द वॉर. दे नेवर डिसाइड टू डू वॉर और नॉट सो जापानीज ने फिर अपना सारा जो सिस्टम था बदला. And they became one of the most hard-working people on the earth. Aur result bhi dekhne ko mila that agle 10 saalon mein hi Japan became once again the second most, you can say, important country economically after US. To 1950-52 se leke 2001-2 tak, Japan was second highest economy in the world after US. अब तो वो नीचे पांचवें छठवें पे चला गया है यूएस. ठीक है, तो चाइनीज ओवरटुक देम, देन इंडियंस ओवरटुक देम. ग्रेजुअली जापान हैज बीन रिलीगेटेड टू द फोर्थ पोजीशन राइट नाउ, बट स्टिल दे आर फोर्थ. सो जापान विद आइलैंड, स्मॉल 8 करोड़ पीपल पॉपुलेशन, फोर्थ लार्जेस्ट जीडीपी इन द वर्ल्ड, सेज ह्यूज अबाउट देम, ह्यूज थिंग्स अबाउट देम. ठीक है, तो ये जापान की हिस्ट्री और जो भी है कल्चर जानना जरूरी है, बिकॉज दैट शोज व्हाट दे विल डू एंड व्हाट दे विल नॉट डू, राइट. तो इंडिया जापान के बीच में एज सच आज के डेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, और होगी भी नहीं. इसलिए नहीं होगी बिकॉज चाइना इतना बड़ा, यू नो कहते हैं ना एलिफेंट इन द रूम, इंग्लिश प्रोवर्ब है एलिफेंट इन द रूम. इज सच अ बिग एलिफेंट इन द रूम चाइना दैट हुएवर इज मेकिंग फ्रेंडशिप दीज डेज लाइक इंडो यूएस क्वाड एंड ऑल, इंडिया जापान एंड ऑल द थिंग्स, इंडिया जर्मनी और वट एवर इज हैपनिंग, इंडिया ईयू, ऑल दीज थिंग्स विल रिमेन फॉर लॉन्गर टाइम. बिकॉज चाइना एज अ फिनोमेना इन आई आर is almost permanent.
It is not some small country who will vanish from the scene. No. वो कितना भी खराब कंडीशन चाइना का होगा तो भी चाइना विल शेप द वर्ल्ड ऑर्डर इन द फ्यूचर फॉर श्योर. एंड अगर चाइना का जो अपना डिजाइन है, इंटेंशन है, प्लान है, गोल है, इफ दैट गोज वेल, देन द चाइनीज आर ट्राइंग टू बी द डोमिनेंट प्लेयर इन द वर्ल्ड पॉलिटिक्स. सो दैट दैट दे विल डू और नॉट डू. सो अगर चाइना फैक्टर है, दैट्स व्हाट वी से चाइना एज अ ग्लू फॉर इंटरनेशनल पॉलिटिकल रिलेशंस बिटवीन मेनी कंट्रीज. सो इफ द चाइना इज द मेन फैक्टर टुडे, देन देर इज नो क्वेश्चन व्हाई इंडिया एंड जापान विल नॉट कोऑपरेट टुमारो, बिकॉज चाइना से जो उनका डर है वो खत्म होगा नहीं. चाइना खत्म होगा नहीं तो उनका रिलेशन हमारे से बनाने की जो मजबूरी है, द कंपल्सन विच दे हैव, विल ऑल्सो नॉट गो अवे, विल ऑल्सो नॉट गो अवे. और फिर से वही बात है कल वाली कि जापानीज अंडरस्टैंड टू थ्री थिंग्स. नंबर वन, सपोज कल जापानीज आइलैंड डूब गया पानी में, हाइपोथेटिकली सोचो, या बम मार दिया न्यूक्लियर, या कुछ और हो गया, एंड एंटायर जापानीज फाइव आइलैंड, यू नो, दे आर नो मोर सर्वाइवेबल. इंडिया विल बी वन ऑफ द फ्यू कंट्रीज इन द वर्ल्ड वेयर जापानीज कैन कम, एनी अमाउंट ऑफ जापानीज कैन कम एंड स्टे फॉरएवर. तो जो आइलैंड कंट्रीज होते हैं उनके दिमाग में यह भी चलता है स्ट्रेटेजिकली कि व्हाट इफ द आइलैंड विल नॉट एग्जिस्ट टुमारो, व्हाट इफ, वेयर विल दे गो. दो दिस कैन हैपन टू द होल वर्ल्ड, बट द मालदीव्स, मॉरिशस, इन लोगों के हमेशा दिमाग में होता है कि अब तो वॉर के अलावा ग्लोबल वार्मिंग इटसेल्फ हैज बिकम अ वेरी सीरियस थ्रेट टू द स्मॉल आइलैंड कंट्रीज, एट लीस्ट स्मॉल आइलैंड कंट्रीज. सो दे ऑलवेज थिंक वेयर वी विल गो, हु विल इनवाइट अस, हु विल कीप अस. सो इट इज फॉर श्योर इन द माइंड ऑफ जापानीज, दे बिलीव, दो ऐसा कोई अग्रीमेंट नहीं है, ना हमने बोला है ना वो बोल रहे हैं, लेकिन एक चीज ऑब्वियस है कि ऐसा कुछ भी हुआ तो इंडिया उनके लिए नेचुरल चॉइस होगा. और जब कोई देश नेचुरल चॉइस रहता है आपके दिमाग में, कल्चर में, देन देर इज नो प्रॉब्लम इन मेकिंग एनी काइंड ऑफ रिलेशनशिप विद दैट कंट्री. तो पहले रिलेशन क्यों नहीं था, अमेरिका के चलते, कोल्ड वॉर, यूएस. जब हमने अमेरिका से रिलेशन अच्छा किया तभी जापान से भी रिलेशन अच्छा हुआ, ऑब्वियस सी बात है. बिना अमेरिकन के परमिशन के जापान और ये सब देश तो बहुत ज्यादा रिलेशन नहीं बना सकते ना, पॉसिबल नहीं है. इवन इफ दे आर इंडिपेंडेंट कंट्रीज तो क्या हो गया, अमेरिका इज सुपर पावर एंड दे आर प्रोटेक्टेड बाई अमेरिकन न्यूक्लियर वेपन्स. So they have to be following what America says. So that's why everything is happening. Everything is happening. Okay. So Japan is something very interesting. और इधर बीच foreign policy में India के एक और बड़ा change आया है. But before we write that, we have left or not left, but one thing we have to write. So let's give the next heading. Next page. न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिया. इसमें विश्व राजनीति भी है और घरेलू है भी पॉलिसीज. न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिया, सो प्लीज राइट. एवरी न्यूक्लियर वेपन स्टेट, NWS, every nuclear weapon state, NWS, is required to announce the basic rules and principles for probable use of nuclear weapons.
दिस हेल्प्स अदर कंट्रीज टू नो what actions may lead to nuclear war. This is called nuclear doctrine of that state, means country. The primary aim of doctrine is to establish nuclear threshold. Lakshman Rekha. Nuclear threshold. Chaukhat. THRESHOLD. Nuclear threshold, quote unquote, ye word important hai. Means the country will not tolerate any action below this line. Country will not tolerate any action below this line and may launch nuclear weapons. So I hope as a student आपको ये समझने में दिक्कत नहीं हो रही है. जैसे मेरे हाथ में कोई बंदूक है और मैं सबको क्लास में बता दूं, मैं तभी चलाऊंगा जब मेरे 5 सवालों का उत्तर तुम नहीं दोगे. तो 4 सवालों तक तो सेफ हो ना तुम. What I am doing? I am creating threshold. When I will use the gun? Nuclear threshold is same. Agar aapke paas nuclear bomb hai, it is your moral responsibility to tell others when you can use against them. So you create ki dekho, yahan tak kuch karoge to nahi chalayenge. But if you do anything below this, then I will not tolerate. So, both simple. If suppose this is x axis, y axis, this is 0, or India's nuclear threshold is here, this is India, it means any activity above this, any other country can do. Because iske niche hum tolerate nahi karenge, Lakshman Rekha hai ye. Right? Suppose Pakistan's nuclear threshold is this. Means Pakistan will tolerate less than India. We tolerate this much and Pakistan tolerates only this much. So nuclear weapon mein nuclear doctrine ka jo sabse bada kaam hai is it actually tells your toleration limit. Because that is very important. How far you can tolerate. तो इंडिया ऐसा क्या होगा कि न्यूक्लियर अटैक कर देगा? That thing will be called nuclear threshold. So we made bomb officially in 1998 and we are living in 2022. How many years? 24 years. तो 24 साल में तो हमने नहीं चलाया. इट मीन्स वट एवर हैपेंड इन लास्ट 24 ईयर्स विल ऑलवेज बी कंसिडर्ड अबव थ्रेशोल्ड नेचुरली. सो क्या क्या हुआ? कारगिल मीन्स कारगिल जैसा वॉर अगर पाकिस्तान या कोई देश लॉन्च करता है, so it will not invite nuclear weapon. Ek cheez to duniya ko clear ho gaya. Then terrorist attack from Pakistan, parliament attack 2001,
सीरियल बॉम्बिंग इन दिल्ली, अहमदाबाद, बनारस, मुंबई मेट्रो लोकल ट्रेन इन 2005, 2006 and 2007. Then finally 2008 Mumbai terror attack. Then again Pulwama and other Pathankot. It means such terror activities from Pakistan does not come under nuclear threshold. Galwan, China and everything, definitely not nuclear threshold. So ऐसा कौन सी घटना होगी कि आप बम चलाओगे? एक्चुअली ऐसी कोई घटना है ही नहीं, ध्यान से सोचा जाए तो. ठीक है, मीन्स ओनली वन थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी इज देयर कि इफ इंडिया विल बी अटैक्ड बाय न्यूक्लियर वेपन, दे विल यूज न्यूक्लियर वेपन. बस एक बात, यानी कि किसी भी लेवल का वॉर, अटैक, लड़ाई, झगड़ा, टेररिज्म is beyond the scope of nuclear Lakshman Rekha or nuclear war. तो फिर nuclear bomb का फायदा क्या है? सिर्फ एक, कि तू nuclear bomb मत चलाना मेरे पे, मैं भी तेरे पे नहीं चलाऊंगा. So nuclear weapon of one country cancels the nuclear weapon of other country. तो बम का फायदा क्या हुआ? सिर्फ एक, कि अगर दूसरे के पास बम है तो तुम्हारे पास भी होना चाहिए. सो न्यूक्लियर वेपन इज मोर लाइक अ प्रेस्टीज वेपन रादर देन एक्चुअल वेपन विच विल हेल्प यू इन एनी वॉर तार और व्हाटएवर. जब भी लड़ाई झगड़ा होगा बम नहीं चलेगा, ये ऑलमोस्ट गारंटीड है. बट अब है गेम थियरी. सो गेम थियरी इज वेरी क्लियर दैट यू हैव टू, इंडिया हैज टू टेल टू द एनिमीज, हूएवर द एनिमीज, कि सी माय न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड इज वेरी लो, भले हो नहीं लेकिन मैसेजिंग क्या करनी है, इट इज लो. पाकिस्तान भी वही करेगा, ठीक है, सब वही करते हैं. चाइना की लड़ाई तो यूएस से है तो यूएस से करेगा, हमसे तो करेगा नहीं. सो दिस होल थिंग कम्स इनटू पिक्चर एंड देयरफॉर अ न्यूक्लियर स्ट्रेटजी इज ऑल टुगेदर अ वेरी डिफरेंट इंडिपेंडेंट पढ़ाई विद इन इंटरनेशनल रिलेशंस. यानी कि न्यूक्लियर वाली राजनीति को पढ़ने के लिए पूरा अलग से एमए, एमफिल, पीएचडी का कोर्स होता है. तो ऐसा नहीं है कि ये न्यूक्लियर हमने बात करी और हम कर लेंगे 10-20 मिनट में, तो एग्जैक्टली उतना ही है. इट इज सो वास्ट द गेम थियरी एंड माइंड गेम एंड वेरियस स्ट्रेटजीज ऑफ न्यूक्लियर डिटरेंस एंड सिक्योरिटी डिलेमा दैट इट हैज होल अ डिफरेंट सेंटर. मतलब पूरा स्कूल ही है जो कि एमए, एमफिल, पीएचडी स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज जेएनयू में करा देता है. तो ऐसे छोटे छोटे आईआर के बहुत सारे ब्रांचेज हैं, उसमें से एक इश्यू बेस्ड अगर कोई चीज है जो कि इंडिपेंडेंट और पावरफुल और बहुत बड़ा है तो वो है न्यूक्लियर वेपन की स्ट्रेटजी. एंड इट ऑल स्टार्ट्स विद न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन, कि बता तेरा क्या डॉक्ट्रिन है, कब छोड़ेगा तू, तो हमको बताना पड़ेगा भाई. अब बम बनाया क्यों जब तेरे को छोड़ना ही नहीं है? तो फर्स्ट वेरी कॉमन सेंसिकल क्वेश्चन रेज करना है, किताबों में नहीं जाना है. इफ यू हैव कॉमन सेंस यू कैन बी अ वेरी गुड स्टूडेंट एनी वेयर यू गो. लेकिन हमें जनरली स्टूडेंट लेवल पे लगता है पहले किताब पढ़ना पड़ेगा तभी कुछ समझ में आएगा. आंख बंद करो, सामान्य बुद्धि लगाओ, बिकॉज नथिंग बीट्स द कॉमन सेंस. Nothing beats, you know, like Aristotle used to say that the best use of your brain means rationality is in asking questions, not giving answers. उत्तर देने में बुद्धि का कोई सामान्य अच्छा रोल नहीं माना जाता है.
So good rationality always means asking good questions. क्योंकि एक बार सवाल आपने उठा दिया, उत्तर तो मिल ही जाएगा. शुरुआत सभ्यता की और प्रगति की वहां से होती है. How someone raises a new question. First time कोई question raise किया होगा. What is gravity? What is God particle? So we have to understand the person who raised a question rather than the scientist who gave answers. So therefore, in logic and rationality and wisdom, we prefer the questioning ability more than the answering ability. तो वही है, कॉमन सेंस एक ऐसी चीज है जो आपको सही इश्यू तक ले जाती है. आपने इश्यू सही उठा दिया तो उत्तर तो कोई ना कोई आप ही खोज लेंगे अगले दिन. योर ब्रेन योर सेल्फ विल गिव द आंसर इफ योर क्वेश्चन इज राइट. इफ द क्वेश्चन इज राइट. तो यहां भी यही है कि भाई जब तेरे को बम छोड़ना ही नहीं है तो बम बनाया क्यों. तो एक आंसर वी हैव गिवन दैट वी नीड बम बिकॉज पाकिस्तान हैज अ बम और चाइना हैज अ बम. मीन्स इफ योर नेबर्स हैव बम यू हैव टू हैव अ बम विच इज सिंपल सिक्योरिटी डिलेमा एंड आर्म्स रेस थियरी दैट वॉट योर नेबर्स हैव यू मस्ट हैव बिकॉज इफ यू डोंट हैव एंड द पावर गैप इज टू मच यू विल बी डिस्ट्रॉयड. सो पावर गैप विद योर एडवर्सरी और सपोज्ड एडवर्सरी शुड नॉट बी टू हाई एंड लो. You should not be too powerful than your neighbor, and your neighbor should not be too powerful than you. दोनों बातें हैं. ये नहीं सोचना है कि हम powerful हो जाएंगे तो हम बच जाएंगे. ना, वो भी नहीं है. क्योंकि dilemma create करेगा. Gap से dilemma होता है. Gap से मतलब है कौन ऊपर कौन नीचे, ये secondary issue है. But if the gap is more, problem will be more. So India is raising its power gap with China, gap with Pakistan increasing. It means Pakistan will be more, you can say, hopeless, restive. Aur Pakistan har wo koshish karega to somehow manage the gap with the power, gap of power with India. If China, Pakistan thinks ki they can't do alone, then only option they have is to bring back China or any other power who can support them to equalize India. और ये China की जो बेचैनी है, restlessness हो गया पाकिस्तान की, that will depend on only one factor, gap between India and Pakistan. तो ये अजीब सी थियरी है कि ऐसा नहीं है कि आप पावरफुल होते जाओगे तो शांति आ जाएगी. बिल्कुल नहीं जी, आईआर में ऐसा कभी नहीं होता. क्योंकि यहां पढ़ाई है गैप की, यहां पढ़ाई इस बात की नहीं है कि हाउ बिग यू आर. बिकॉज इफ यू आर बिग द स्मॉलर्स विल नॉट बी पीसफुल, वो शांति से नहीं बैठेंगे. सो स्टेबिलिटी कब आती है? स्टेबिलिटी तब आती है व्हेन गैप इज कॉन्स्टेंट और द गैप इज एक्सेप्टेबल टू बोथ कंट्रीज. गैप पावर का जब एक्सेप्टेबल हो, यानी कि सामने वाले देश को लगे कि ओके आई एम पावरलेस बट स्टिल आई एम पावरफुल एनफ टू हर्ट यू. सो इफ दे हैव दिस बिलीव दैट दे कैन डैमेज यू, हर्ट यू, देयरफॉर इवन विद स्मॉल पावर they will be happy. Therefore Pakistan acquired a nuclear weapon, because if nothing else will work, nuclear weapon will work against India, and if nothing else will hurt India, at least they can destroy one or two cities of India like Mumbai and Delhi, which will be more than enough hurt to India. So now Pakistan is okay with whatever the gap exists between India and Pakistan power. तो पाकिस्तान का न्यूक्लियर वेपन भी उसी के लिए है कि भाई देख, जनरली हम नहीं चलाएंगे बट वी विल लॉन्च इफ वी थिंक दैट नथिंग एल्स इज वर्किंग.
द सेम फॉर इंडिया दैट व्हेन विल यू लॉन्च. अमेरिका ने चलाया नागासाकी हिरोशिमा में, ठीक है. आफ्टर दैट वी डोंट हैव एनी हिस्ट्री ऑफ लॉन्च ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स. सो इंडिया हैज अ न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन. और न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन कोई भी हो, यू कैन ऑलवेज डिबेट कि फायदा क्या है, फायदा क्या है. और हमारे डॉक्ट्रिन में भी ये डिबेट रहेगा कि व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ दिस डॉक्ट्रिन. दिस इज यूजलेस डॉक्ट्रिन. बट अगेन वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट मेनी हॉकिस स्ट्रेटेजिक थिंकर्स लाइक ब्रह्मचलानी, उन लोगों के लिए और हमारा न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन यूजलेस है. बहुत लोग बोलते हैं यूजलेस. लेकिन एक जो सेन व्यू है जो कि कई लोगों का है इंडिया में, दे से किसी एनी वे न्यूक्लियर वेपन्स आर यूजलेस वेपन्स. आप उनको गोली बंदूक की तरह रोज रोज यूज तो करोगे नहीं. एंड एवरीबडी नोज कि इवन इफ यू डू यूज न्यूक्लियर वेपन्स, आपके ऊपर भी आके गिरेगा. ऐसा नहीं है कि आप 100% सेफ हो. सो देयरफॉर इवन इफ आई लॉन्च न्यूक्लियर वेपन फर्स्ट, मैं ही पहले चला दूं, उससे आप युद्ध जीत जाओगे इसकी गारंटी थोड़ी है. इवन इफ इंडिया डिफीट्स पाकिस्तान बट न्यूक्लियर वेपन ऑफ पाकिस्तान डिस्ट्रॉयज अहमदाबाद और सूरत और मुंबई, तो ऐसे युद्ध जीतने का कोई फायदा है क्या? कोई फायदा नहीं. एंड देयरफॉर सिचुएशन इज वेरी क्लियर दैट देयर इज नो क्वेश्चन दैट इट विल बी यूजिंग एनी काइंड ऑफ न्यूक्लियर वेपन. सो भारत, हर एक देश कोशिश करता है कि यार बम ना गिरे. यू नो सिक्योरिटी डिलेमा, इनसिक्योरिटी डिलेमा, सो मेनी थिंग्स आर देयर. सो अब नया टेक्नोलॉजी सारे देश लेके आते हैं कि वी विल यूज एंटी मिसाइल डिफेंस. एंटी मिसाइल डिफेंस मीन्स वी विल यूज मिसाइल्स टू ब्रेक डिस्ट्रॉय द इनकमिंग मिसाइल्स इन द एयर. इसको बोलते हैं मिसाइल डिफेंस सिस्टम, MDS. तो अमेरिका ने पूरे अमेरिका के लिए ही MDS लगा दिया है कि एनी इनकमिंग मिसाइल ऑन US विल बी डिस्ट्रॉयड बाई द अमेरिकन मिसाइल्स क्वाइट अबव द सर्फेस ऑफ द अर्थ, ऑलमोस्ट 200-300 किलोमीटर्स अबव द अर्थ सर्फेस. एंड देयरफॉर इट विल हैव नेग्लिजिबल इम्पैक्ट ऑन द ग्राउंड इवन इफ इट इज द न्यूक्लियर अटैक. वेरी कॉमन सेंसिकल थिंग. इंडिया टू हैज इट्स ओन यू कैन से मिसाइल डिफेंस सिस्टम. सो दिल्ली के आसपास NCR के लिए इंडिया हैज 3 लेयर्स ऑफ मिसाइल डिफेंस सिस्टम. एक तो इसराइल वाला है आयरन डोम, ठीक है. फिर इंडिया का अपना इंडिजिनस सिस्टम है और सबके ऊपर फिर हम लगा रहे हैं S-400 जो हम रशियन से लेके आ रहे हैं, विच इज द मोस्ट एडवांस्ड मिसाइल डिफेंस सिस्टम इन द वर्ल्ड दीज डेज. मुंबई पे लगाया है, इसराइल का आयरन डोम मुंबई को बचाने के लिए लगाया है. बट अगेन ये सारी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट पे डिपेंड करता है ना. अगर मान लो कोई 10 मिसाइल एक साथ चला दिया, तब आपने 9 रोक लिया और एक भी गिर गया तो फायदा कोई मतलब तो हुआ नहीं. बिकॉज एरर ऑफ इवन 0.001% विल गिव द सेम रिजल्ट इफ यू डोंट हैव एनी मिसाइल डिफेंस सिस्टम. कोई फर्क नहीं पड़ता. इसलिए मिसाइल डिफेंस सिस्टम की जितना भी अच्छा हो, यू कैन नेवर बी सेफ. एंड पाकिस्तान फॉर एग्जांपल, इफ दे वांट टू लॉन्च न्यूक्लियर वेपन ऑन इंडिया, तो वो एक क्यों करेगा? उसको भी पता है कि आपके पास आयरन डोम है, आप इफेक्टिव S-400 2025 से हो जाएगा इफेक्टिव. इंडिजिनस सिस्टम आपने बना रखा है. एनी इनकमिंग मिसाइल कैन बी लोकेटेड एंड टारगेटेड. सो वो तो ऐसा कुछ करेगा कि हमारे रेडार्स और मिसाइल्स फेल हो जाएं और एकाध न्यूक्लियर वेपन गिर जाए. अब ये तो इंडिया पाकिस्तान दो छोटे लोगों की बात है. सेम हैपन बिटवीन सोवियत यूनियन एंड US ड्यूरिंग कोल्ड वॉर.
सो कितना उनके पास विपिन था? बोथ कंटेन्ड ऑलमोस्ट 36,000 न्यूक्लियर वॉरहेड्स. दोनों के पास 36,000 से 40,000 के आसपास इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल था, ICBM. सो सपोज रशियंस स्टार्टेड लॉन्चिंग न्यूक्स ऑन अमेरिकन्स, उनका मिसाइल डिफेंस कितना पकड़ेगा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, हाउ मेनी? एंड फाइनली टू डिफीट द डिफेंस बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम ABM सिस्टम, उनके पास ABM ट्रीटी भी हुआ. बोथ वेंट फॉर एंटी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस ट्रीटी 1972. 1972 में ट्रीटी किया इन लोगों ने, ABM ट्रीटी, जो कि फाइनली ट्रंप ने और पुतिन ने कैंसिल कर दिया. अब ABM ट्रीटी नहीं है. उस ट्रीटी में क्या हुआ? बोथ एग्रीड कि वी विल डेवलप आवर बैलिस्टिक मिसाइल. देखो, दोनों बम भी बनाएंगे और दोनों उससे बचने के लिए मिसाइल डिफेंस शील्ड भी बनाएंगे. ये एग्री नहीं कर सकते हैं कि हटा देते हैं, ये नहीं कर सकते, बिकॉज वही ह्यूमन इनसिक्योरिटी. सो बोथ कंट्रीज एग्रीड कि वी विल यूज मिसाइल डिफेंस इन आवर एंटायर कंट्री, एक्सेप्ट 5 जगह तुम बताओ और 5 जगह मैं बताऊंगा जहां पे तुम भी मिसाइल डिफेंस नहीं लगाओगे और मैं भी नहीं लगाऊंगा. व्हाट इज दिस एग्रीमेंट? वल्नरेबिलिटी शुड बी इक्वल, बिकॉज इफ वी आर इक्वली वल्नरेबल वी विल नॉट फाइट. सेम स्ट्रेटेजी. सो देन दे एक्सचेंज द लिस्ट कि ठीक है भाई, वाशिंगटन DC पे लगाएंगे, न्यूयॉर्क पे नहीं लगाएंगे. तो उसने बताया ठीक है, तो फिर हम मॉस्को पे लगाएंगे, सेंट पीटर्सबर्ग पे नहीं लगाएंगे. सो नाउ यू नो कि वेयर यू विल अटैक, सो पीपुल विल डाई. सो इट इज फियर ऑफ इक्वल डेथ. और एक ही चीज आपको सेन रखता है, फियर. और सबसे बड़ा फियर है मरने का फियर. एंड न्यूक्लियर वेपन्स विल श्योर गिव यू डेथ. वो कोई ट्रेन एक्सीडेंट तो है नहीं, बच गए, पैर में गोली लग गई, जिंदा हो गए. सो फियर ऑफ डेथ कीप्स यू पीसफुल. एंड दैट इज द ब्यूटी ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स. एज इट इज सेड बाई IR थियोरेटिशियंस दैट जब से न्यूक्लियर बॉम्ब आया है दुनिया में शांति है. और ओनली रीजन वाई थर्ड वर्ल्ड वॉर मे नॉट हैपन एट ऑल बिकॉज ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स. क्योंकि होने का मतलब है सबका अंत, वो चाहे US हो चाहे चाइना हो, फर्क नहीं पड़ता कौन क्या है एंड हाउ मेनी वेपन्स यू हैव. सो फ्रॉम 36,000. लेकिन अब ये एक दूसरे पे वही बात है, भरोसा कौन करे. तो सोवियत यूनियंस डेवलप्ड MIRVs, मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेड री एंट्री व्हीकल्स. एक नया टेक्नोलॉजी बनाया सोवियत यूनियन ने लॉन्ग बैक 70s में. एंड दिस इज वन एंटी बैलिस्टिक मिसाइल मीन्स ICBM which can have almost 20 to 22 nuclear warheads in one missile. So one missile will go up and when it will come down, then 22 bombs will explode from there and they can target 22 different cities of US. Ab lagao missile defense. Kitna missile defense lagaoge? अगेन इक्वालिटी ऑफ वल्नरेबिलिटी. ये इंसान के बीच में शांति रखता है. यानी कि आप मेरा कोई सीक्रेट जानते हो तो मैं भी आपका सीक्रेट जानता हूं. इफ यू कैन डू समथिंग बैड टू मी आई विल डू इक्वली बैड टू यू. वेरी सिंपल. सो इक्वालिटी ऑफ वल्नरेबिलिटी, ये वर्ड एक्चुअली शांति लाता है. दोस्ती, पीस, एग्रीमेंट और यहां वहां, इससे शांति नहीं आती है. अगर हम दोनों एक दूसरे से बराबर खतरनाक हैं तो हम पीसफुल रहेंगे. बट इफ यू आर मोर डेंजरस टू मी एंड आई एम लेस डेंजरस टू यू, देन पीस विल नॉट बी देयर.
So we have to be equally dangerous to each other. That's how nuclear weapon theory works. Equally dangerous. Is India equally dangerous to Pakistan and Pakistan equally dangerous to India? Depends again, mind game, game theory. तो जब एक बार क्लियर हो गया कि इंडिया एंड पाकिस्तान मे नॉट लॉन्च न्यूक्लियर वेपन अगेंस्ट ईच अदर इन एनी पॉसिबल सिनेरियो, तो फिर क्या होगा? पाकिस्तान का तो एडवांटेज खत्म हो गया, बिकॉज पाकिस्तान एनी वे वॉन्ट्स टू फिल द गैप विथ सम श्योर शॉट टेक्नोलॉजी टू डैमेज इंडिया. यानी कि पाकिस्तान के लिए सिचुएशन क्या बना? सुसाइड बॉम्बिंग वाला. If they launch nuclear weapon to hurt India, it means they accepted the fact that after that Pakistan will be destroyed. It is like suicide bombing. No country wants to die completely. Hence, Pakistanis, theoretically speaking, will never use nuclear weapon against India. Very sure. To fir unke bomb ka fayda? तो फिर पाकिस्तानियों ने सोचा चल छोटे छोटे बम बनाते हैं, क्योंकि बड़े बम से तो लड़ाई हो जाती है, मर जाएंगे. सो देन व्हेन दिस रियलिटी डॉन्ड इन द पाकिस्तानी स्ट्रेटेजिक सर्कल्स एंड मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, दे वेंट ऑन क्रिएटिंग व्हाट इज कॉल्ड स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर मिसाइल्स. एंड दीज स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर बॉम्ब्स एंड मिसाइल्स ऑफ पाकिस्तान very effective against India. They have many of them, and the range of these missiles are 50 to 70 kilometers, and the nuclear bomb which they carry will only be effective in half kilometer to 1 kilometer area. That's it. No destructive power like a chain reaction bomb of Nagasaki and Hiroshima, nothing like that. So now the tactical nuclear weapons which they developed, that actually made this nuclear whole deterrence and game theory with India advantageous to Pakistan again. Advantageous to Pakistan again. So Pakistan with nuclear, or Pakistan ke paas jo nuclear warheads hain, international reports ke hisab se, more than India, but कोई फायदा नहीं है, 10-20 से भी काम चल सकता है. सो 200-400-20,000-40,000 बनाने का तो बिल्कुल मतलब नहीं है. एंड अनदर इश्यू इन दिस विच यू विल से इज विच कम्स दैट सपोज इफ पाकिस्तान नोज कि इफ दे अटैक इंडिया विल न्यूक्लियर वेपन्स, इंडिया विल डिस्ट्रॉय पाकिस्तान बाय लॉन्चिंग मेनी न्यूक्लियर वेपन्स. लॉजिकल. इट मीन्स द पाकिस्तानीज विल लॉन्च न्यूक्लियर वेपन्स first to destroy Indian nuclear weapons, because if the Pakistan will start war, their victory will be ensured if they can destroy the nuclear weapons of India in the first attack itself. Now India also knows the same thing ki bhai koi bhi hai jab pehle marega to sabse pehle to hamara power pe marega. So, न्यूक्लियर बॉम्ब का पावर कहां है? नंबर वन, किसके पास पावर है बॉम्ब चलाने का, आदेश देने का? कौन है? तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. तो सबसे पहला काम क्या होगा? पीएम को जिंदा रखो. सबसे पहला काम क्या हुआ? पीएम शुड बी अलाइव, बिकॉज पीएम हैज द फाइनल अथॉरिटी टू ऑर्डर द लॉन्च ऑफ न्यूक्लियर वेपन. बिकॉज इफ पीएम डजंट साइन, नोबडी कैन. सिंपल. व्हाट इफ पीएम डाइज? किसी और का भी नाम रखो यार, रखना पड़ेगा ना, क्योंकि अगर न्यूक्लियर बम मार ही देगा और दिल्ली पे गिर गया तो पीएम, प्रेसिडेंट, सुप्रीम कोर्ट सब गायब हो जाएंगे. बचेगा कौन? क्योंकि सारे पॉलिटिकल एलीट तो यहां है. यानी कि एक और चीज फिर क्या होगी कि उस लिस्ट में जितने लोग भी न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी कहते हैं, एक हमारा ऑफिशियल ब्रांच भी है एनसीए में, कौन लिस्ट में प्रायोरिटी में है, 1 से लेके 30 तक, 1 to 30 लोगों के नाम रहते हैं,
पहला मरा तो दूसरा, दूसरा मरा तो तीसरा, तीसरा मरा तो चौथा। उसमें से ऊपर के तीन चार लोगों के नाम हम सब लोग जानते हैं, पीएम, यू नो, फिर डिफेंस मिनिस्टर, ऐसे करके। बाकी नीचे, क्योंकि ये लोग तो पहले अटैक में मारे जा सकते हैं, ये पूरा चांस रहता है, नीचे वालों के नाम पता नहीं होते, किसी को नहीं होते, बिकॉज इफ द नेम इज नोन दे विल बी थ्रेटेंड और टारगेटेड। So that is a top secret document, except the first few political leaders who are obviously the choice for, like PM is number one always. So saving PM is very important for this. But ये आदमी जो छोड़ेगा, जो आदेश देगा वो, लेकिन जो nuclear bomb है उसे भी तो छिपाना पड़ेगा। आदमी छिपा के क्या होगा, बम ही नहीं बचेगा तो। So now, since Pakistan may attack you first, you have to survive the first nuclear attack, only then you can retaliate, and for retaliation you need to survive, and survival will be not only of the nuclear authority but also of the nuclear bomb, nuclear bomb. To agla sabse bada aur sabse khatarnak issue hai, chhipaoge kahan aaj ke zamane mein jahan satellite आपके बटन पे लिखा हुआ ब्रांड का नाम पढ़ सकते हैं सड़क पे चलते हुए, तो इज इट रियली पॉसिबल टू हाइड एनीथिंग? ऑलमोस्ट नो। सो सैटेलाइट के इस जमाने में 600-800 सैटेलाइट घूम रहे हैं ऊपर, सब सबके पिक्चर ले रहे हैं, राइट? सो देयरफॉर हाइडिंग एनीथिंग इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। बट यू हैव टू हाइड, यू हैव टू हाइड। अब फिर यहां पे एक इतना बड़ा रेंज ऑफ पॉलिसी इंस्टीट्यूशन खड़े किए जाते हैं टू ब्लफ। अब क्या करना है, झूठ बोलना है, लगातार सीरियली प्लान्ड वे में, बिकॉज द एनिमी एजेंसीज आर 24/7 behind you to find out where are all the locations you keep your nuclear missiles and nuclear weapons. So you have to hide your nuclear weapons very effectively in such a place where they can't expect. Very tough. बहुत ही मुश्किल है, और इसके लिए बहुत एनर्जी लगती है छिपाना, उस तरह से आर्मी, सिविलियंस और डिप्लोमेट्स तैयार करना, बिकॉज मिसाइल अलग है, बॉम्ब अलग है, साइंटिस्ट चाहिए जोड़ने के लिए ना, इतना आसान तो है नहीं कि हाथ से फेंक दोगे बम ऐसे, कोई पत्थर तो है नहीं, है कि नहीं? सो देयरफॉर वी हैव टू बी, इट्स नॉट इजी, वेरी टफ। And when you will go into the security and other things, like you become an IAS or IPS, then civilian officers are also involved. जैसे कि अगर तेजपुर असम में हमने छिपाया है, मान लो कि हमने 10 मिसाइल तेजपुर असम में छिपा रखा, we don't know whether China knows or not, but most obviously they know. ठीक है, so वहां के DM को पता होगा, पक्का पता होगा, though DM will not tell to anyone. So every DM who will be posted in Tejpur Assam will be briefed by the army there, okay, this is what is there, you should know that the facility is here. Itna hi, aur baki unka kya kaam hai wahan pe, wo chalane ka aadesh to denge nahi. Rest will remain in army, and scientist people will be there who will be totally responsible for upkeep, security, maintenance, management and launch of the weapons. तो देखो, एक छोटी सी चीज में एंट्री करते ही एक चाइनीज बॉक्स की तरह बॉक्स आफ्टर बॉक्स ओपन होता है, एंड यू नेवर नो व्हाट यू आर गोइंग टू फाइंड इनसाइड। सो दिस इज व्हाट मेक्स द होल थिंग वेरी इंटरेस्टिंग समटाइम्स। और एज ए स्टूडेंट फॉर यूपीएससी, जितना आपको अभी मैंने स्टोरी बताई उतना कॉमन सेंसिकली जान लेना मोर देन सफिशियंट है, क्योंकि हमें तो भाई एक डेढ़ एक पेज का आंसर लिखना है, ज्यादा उसमें टेक्निकलिटी नहीं है।
बट यू शुड नो हाउ एग्जैक्टली गेम इज प्लेड. तो कुछ भी उल्टा पुल्टा जोश में आके इमोशन में आके नहीं लिख देना है. कर क्यों नहीं देता, छोड़ क्यों नहीं देता, डरते क्यों नहीं, अरे क्या तमाशा है, कुछ तो जानते नहीं यार. दो लाइन अखबार में पढ़ के वहीं से आईआर सीखते हो तो कैसे काम चलेगा. टीवी देखने से आईआर नहीं सीख सकते. अखबार पढ़ने से सिर्फ आप एक उसका टिप ऑफ आइसबर्ग देखते हैं. आप अंदर के सारे गेम्स नहीं समझते हैं जो ऑथर जानता है लेकिन सब लिख नहीं सकता. पॉसिबल नहीं है लिखना छोटे से पेजेस में, छोटे से पेजेस में, राइट. सो दिस इज व्हाट यू विल डू. सो लेट्स राइट नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट पैराग्राफ. न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ऑफ इंडिया हैज फॉलोइंग प्रिंसिपल्स. फॉलोइंग प्रिंसिपल्स 1, 2, 3, 4, 5 और ये क्रोनोलॉजिकल हैं, एक दो पे नहीं जाएगा. लाइन से जैसे है वैसे ही रहेगा. एग्जाम में बदल मत देना. जहां दूसरे को पहला कर दोगे 0 नंबर आएंगे. फिर बोलो लिखा तो था सर मैंने 5ों. बोला गजब बात करते हो यार, पूरी कहानी ही तुमने घुमा दिया. यू नो सीता को रावण की वाइफ बना दिया और बोला कि रामायण तो मैं जानता हूं सर, सब लिख के आया. तो आप बिल्कुल चेंज नहीं कर सकते. आज तक जब से बना है 2003 से आज तक चेंज नहीं हुआ है. एक कॉमा भी बीच में से नहीं हटाया जा सकता. सो वी शुड नो दैट वी नीड टू नो दिस एज इट इज. वी डोंट चेंज 1 to 2, 2 to 3, इसको ऊपर नीचे नहीं कर सकते. तो फर्स्ट दो ही इंपॉर्टेंट हैं आप एग्जाम के लिए, पहले दोनों याद करो. बाकी नहीं भी जानते हो फर्क नहीं पड़ता, हैं तो 5-6 लेकिन हमें याद करना है सिर्फ पहला और दूसरा. ऑल द क्वेश्चंस टू यू इन मेंस और इंटरव्यू विल बी ओनली ऑन आइदर फर्स्ट और सेकंड. सो पॉइंट नंबर 1, नो फर्स्ट यूज NFU. नो फर्स्ट यूज. सो इंडिया ने क्या मैसेज दिया वर्ल्ड को, पहले हम नहीं चलाएंगे. पीसफुल लोग हैं, शांति है, हम पहले नहीं चलाएंगे. मींस इट इज एश्योरिंग द होल वर्ल्ड इंडिया विल नेवर लॉन्च अ न्यूक्लियर अटैक. फर्स्ट रिस्पॉन्स हमसे नहीं होगा, फर्स्ट अटैक हम शुरू नहीं करेंगे. सो NFU इज आवर फर्स्ट पॉलिसी. तो बम बनाने का फायदा क्या हुआ, जब तुम पहले छोड़ोगे ही नहीं, इसका मतलब कि तू पहले छोड़ फिर मैं छोड़ूंगा. टेक्निकली तो यही हुआ. बिकॉज पाकिस्तान डजंट हैव NFU, चाइना डजंट हैव NFU. सो इफ दीज गाइज डोंट हैव NFU एट सच, देन इट इज वेरी क्लियर दैट इफ यू हैव NFU, इट मीन्स इट इज बेसिकली आस्किंग पाकिस्तान, यू अटैक फर्स्ट एंड देन इफ आई सर्वाइव आई विल अटैक यू सेकेंड. तो इस बात पे क्रिटिसिज्म होता है कि एक्चुअली NFU पॉलिसी मेक्स इंडिया टोटली अ काइंड ऑफ व्हाट, टोटली अ काइंड ऑफ यूजलेस न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन, बिकॉज इट फेल्स टू हैव व्हाट, न्यूक्लियर डिटेरेंस. ओके पॉइंट नंबर 2, मैसिव रिटेलिएशन with unacceptable damage. Unacceptable damage. Third, no nuclear attack on a non-nuclear country. Non-nuclear country. Next, in case of chemical and biological weapon attack on India, chemical and biological weapon attack on India, comma,
न्यूक्लियर ऑप्शन विल बी ओपन. एंड द लास्ट, न्यूक्लियर वेपन्स विल बी अंडर कंट्रोल ऑफ सिविलियन अथॉरिटी. That is NCA, Nuclear Command Authority, headed by Prime Minister. NCA. ठीक है. So then the question is again for 1 and 2. Massive retaliation with unacceptable damage. Second point. कि आप सेकेंड अटैक बड़ा करोगे तो क्वेश्चन यही है कि बचोगे तब तो करोगे. मींस इंडियन न्यूक्लियर वेपन इज बेस्ड ऑन द स्ट्रेटजी दैट वी हैव टू हाइड सेफली सिक्योरली एंड सर्टेनली बिकॉज ओनली देन वी कैन रिटेलिएट. एनी वे वी विल नॉट बी फर्स्ट अटैकिंग कंट्री. तो जो पहला अटैक करेगा आपको छोड़ेगा तो है नहीं. तो जब आप पूरी तरह से डैमेज हो जाओगे उसके बाद आपके पास कितना बचा रहेगा इस पे पूरा जोर है. सो वेपन को छिपाना इंडिया के न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है. छिपाना है. अब जहां छिपाना है छिपा लो यार. दैट एडवर्सरी शुड नॉट बी एबल टू डिस्ट्रॉय एंटायर न्यूक्लियर कैपेबिलिटी ऑफ इंडिया इन इट्स फर्स्ट अटैक. और अगर चाइना करता है न्यूक्लियर अटैक सो दे कैन डू सो. और एनी कंट्री इवन पाकिस्तान हैज मोर देन 350 मिसाइल्स. 350 मिसाइल्स आर मोर देन एनफ. इफ दे कैन सक्सेसफुली लॉन्च इट ऑन इंडिया तो उसमें से 10 5 6 छोड़े एक साथ. सो हाउ इंडिया विल सर्वाइव एंड रिस्पॉन्ड इज द मिलियन डॉलर क्वेश्चन. बिकॉज आवर एंटायर न्यूक्लियर स्ट्रेटजी ऑन बेस्ड ऑन कि अगर मैं बचूंगा तो तुमको मारूंगा. तो बचना मेन चीज है. उसके बाद मारोगे कैसे दैट इज ए सेपरेट स्टोरी. सो इसी पे सवाल आता है कि इज न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन रियली सेफ. क्या उसका कुछ फायदा है. और वी शुड डिलीट द फर्स्ट वन NFU. कि NFU को बदल देना चाहिए. अब समय बदल गया है. So India should now delete NFU. ठीक है. और नॉट. अब इस बारे में we will write tomorrow. चलो I stop it here today.